अगले कॉलर हैं सीतापुर से हमारे साथ जितेंद्र जी, स्वागत है आपका। जी नमस्ते मैम। जी नमस्कार। जी बताइए। सर हमको जुकाम जल्दी जल्दी होता है और बुखार में टाइफाइड हमारा निकला है सर जांच में। जी। और खाना कम अच्छा लगता है, भूख तो लगती ही नहीं है। कितनी उम्र है जितेंद्र जी? हमारी उम्र सर 35 साल है। 35 साल। हाँ जी। हाँ देखिए, जुकाम का इलाज करें आप, और ये किसी को पनपने नहीं देता। बच्चों को हो तो बच्चों को, बड़ों को हो तो बड़ों को। यही लोग कहलाते हैं जिनको जुकाम, नज़ला, खांसी या छींकें, बलगम का शिकार होते हैं, और इस वक्त वो बहुत तकलीफ़ में आ सकते हैं। तो अपना ख़ास ख्याल रखिए, 5 बार गर्म पानी पिया करें ज़रूर। ये आपकी सुरक्षा के लिए बहुत ज़रूरी है, और हर शख्स की सुरक्षा के लिए, ख़ास तौर पर आपकी, जो हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं वहाँ पर महामारी पूरे विश्व में है और भारत भी इसमें शरीक है। तो 5 बार गर्म पानी आपकी सुरक्षा के लिए बहुत बेहतरीन उपाय है, आप ज़रूर पिया करें। और एक नुस्खा खुद बना लें। देखिए, अलसी, उन्नाब और सपिस्तान 100 ग्राम लें, और 100 ग्राम 30 ग्राम इसमें पीपले मिलाकर पाउडर बनाएं। 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम, खाली पेट गर्म पानी से लें और रात को सोते समय, तो आपको फ़ायदा मुमकिन है।